Morning to all of you. In today talk we will discuss about velocity, acceleration and the various graph related to these two fundamental quantities. Okay? So firstly, velocity is the rate of change of position. So velocity is a vector quantity which has both magnitude and direction, and its unit is length per unit time, that is meter per second. So we will concern about three quantity, that is defined as, first one is average velocity, second one is average speed, third one is instantaneous velocity. So the average velocity V average is equal to delta x upon delta t, and is defined as xf minus xi upon delta t. What is xf? Xf is the final point. And what is xi? Xi is the initial point. And initial position over delta t. Delta t is the change in time. So average speed is linked to distance, total distance over total time taken. But the average velocity is linked with the displacement, that is the distance between initial and final point. So due to this reason, the average velocity is linked to xf minus xi, but the average speed is linked to total distance traveled by any body. Third one is instantaneous velocity, that is velocity at any particular time interval or any time moment. And it is defined as v instantaneous is equal to limit delta t approach to zero delta x upon delta t, which is equal to dx upon dt. That is the differentiation of dx upon dt. Kal apan ide bari limits di gal kiti si, so I think tuhanu ek concept clear hoga. Second one is average velocity nu apan kiddan calculate karde ha. Average velocity is calculated with the help of this formula, that is delta x upon delta t xf minus xi upon delta t. Theek hai, so let us suppose this is a graph, position time graph. With respect to time, the position of object is changing. Let us suppose at t is equal to 0, the object at minus 5. At t is equal to 1, object at minus 4. We choose two points. Let us suppose this point and this point. Let us suppose this point is A point, this point is B point. The coordinate of B, time coordinate is 4, position coordinate is 2. And the coordinate of point A, time is 1 and position is minus 4. With the help of this formula, what is xf? Xf is the final point, that is the position coordinate of final. So position coordinate kitne hai? 2. So xf is 2 minus, what is xi? Xi is the initial point. Initial point is the minus of 4. Minus minus 4. Over delta t. What is delta t? Change in time. So final point ke corresponding time is 4, initial point ke corresponding time is 1. So 6 by 3, answer is 2 meter per second. So the slope of this graph gives the value of velocity. Theek hai? सो कोई भी मेरे पास पोजीशन टाइम ग्राफ है, तो अगर मैं उसकी स्लोप फाइंड कर लूँ, स्लोप गिव द वैल्यू ऑफ वेलोसिटी एंड इट इज इक्वल टू 2 मीटर पर सेकंड एंड इट्स डायमेंशन इज मीटर पर सेकंड, यूनिट इज मीटर पर सेकंड, इट इज अ वेक्टर क्वांटिटी. सेकंड वन सिमिलरली एवरेज स्पीड इज कैलकुलेटेड विद द हेल्प ऑफ टोटल डिस्टेंस ओवर टाइम. तो मैंने पहले टोटल डिस्टेंस टेबल कैलकुलेट कर लूंगा, देन वी कैलकुलेट द टाइम इंटरवल विद द हेल्प ऑफ दिस फॉर्मूला, वी कैलकुलेट द एवरेज स्पीड इन दिस. ठीक है, तो ग्राफिकली इंटरप्रिटेशन ऑफ वेलोसिटी, सो वेलोसिटी कैन बी डिटरमिन फ्रॉम पोजिशन टाइम ग्राफ. सो विद द हेल्प ऑफ पोजिशन टाइम ग्राफ वी कैन डिटरमाइन वेलोसिटी. And average velocity is equal to slope of line joining the initial and final point. तो आपके पास कोई भी position time graph है, अगर आपने, if you want to calculate the average velocity in this case, then find the slope
ऑफलाइन ज्वाइनिंग बिटवीन टू पॉइंट। तो आप कोई भी दो पॉइंट्स कंसिडर करो, उन पॉइंट्स को इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट कंसिडर करके आप उन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो स्लोप है तो उस स्लोप को फाइंड करो एंड द स्लोप गिव द वैल्यू ऑफ एवरेज वेलोसिटी। थर्ड वन, एन ऑब्जेक्ट मूविंग विद ए कॉन्स्टेंट वेलोसिटी विल हैव ए ग्राफ दैट इज स्ट्रेट लाइन। ठीक है, सो इन फ्यूचर अगर आपके पास कोई भी ग्राफ है, पोजिशन टाइम ग्राफ, अगर वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, तो इसका मतलब है कि उस केस में जो ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी है वो सेम होगी, वो यूनिफॉर्म होगी। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी मीन वेलोसिटी एट सम गिवन इंस्टेंट। कोई भी इंस्टेंट पे आपके पास जो वेलोसिटी है कितनी रिकॉर्ड हो रही है, दैट इज नोन एज इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। एंड द इंस्टेंट वेलोसिटी इंडिकेट व्हाट इज हैपनिंग एट एवरी पॉइंट्स ऑफ टाइम। तो लेट अस सपोज आप बाइक पे जा रहे हो, तो आपकी जो स्पीड है या वेलोसिटी है वो विद पासेस ऑफ टाइम वो चेंज हो रही है। ठीक है, तो आप सम टाइम आप ब्रेक भी अप्लाई करते हो, सम टाइम यूज एक्सेलरेट, तो आप कभी अपनी जो बाइक है उसको आप एक्सेलरेट करते हो, सम टाइम उसको डी एक्सेलरेट करते हो। ठीक है, तो एट ए पर्टिकुलर टाइम इंटरवल, कोई भी मैं अगर टाइम डिफाइन करूं, लेट अस सपोज टी इज इक्वल टू 10 सेकंड या कोई भी टी एट एनी टाइम इंटरवल, तो जो मेरी व्हीकल्स हैं या मेरी बाइक है उसकी वेलोसिटी कितनी है, दैट इज नोन एज इंस्टेंटेनियस। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी को मैं डिफाइन कैसे करूंगा, विद द हेल्प ऑफ ग्राफ। तो मैं कोई भी एक पॉइंट चूज करूंगा, उस पॉइंट पे जो मेरा टेंजेंट है, टेंजेंट गिव द वैल्यू ऑफ इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी एंड इट इज रिप्रेजेंट बाय बी इंस्टेंटेनियस लिमिट डेल्टा टी अप्रोचेस टू जीरो डेल्टा एक्सपोन डेल्टा टी दैट इज इक्वल टू डी एक्सपोन डी टी। तो दिस प्रोसेस इज नोन एज लिमिटिंग प्रोसेस। कोड अप्रोचेस द टेंजेंट्स एज टी अप्रोच टू ग्रेटर देन जीरो। जो मेरे ये कोड आ रही है तो वो अप्रोच कर जाएगी एज टेंजेंट। जैसे मैंने कल आपको डिफ्रेंशिएशन का कॉन्सेप्ट में बताया था कि वैन The point A and B are close to each other. जब A and point B दोनों क्लोज करते हैं तो डेल्टा x डेल्टा t डिक्रीज हो जाता है, उस केस में मैं डिफाइन करता हूँ डिफ्रेंशिएशन। ठीक है, तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इज रिप्रेजेंट बाय दिस फॉर्मूला, इट इज ऑल्सो ए वैक्टर क्वान्टिटी एंड द स्लोप इज इक्वल टू टेंजेंट ऑफ लाइन एंड इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इज द फंक्शन ऑफ टाइम बिकॉज इफ द टाइम इज चेंजिंग तो वेलोसिटी भी चेंज हो जाएगी। लेट अस सपोज दिस इज ए पोजीशन टाइम ग्राफ, ये जो ऑरेंज कलर की लाइन है ये जो है उसकी पोजीशन की वेरिएशन है विद टाइम। तो मैंने पॉइंट्स कंसीडर किए, पॉइंट बी, पॉइंट सी, पॉइंट डी, पॉइंट ई पॉइंट एंड एफ पॉइंट। एट एवरी पॉइंट्स द शेप एंड द डायरेक्शन एंड द मैग्नीट्यूड ऑफ टेंजेंट इज चेंज। सो एट every point A, B, C, D, E and F, the instantaneous velocity of the body will change with time. So due to this, instantaneous velocity is the function of time. क्योंकि ये time के ऊपर depend कर रही है, आप किस time के ऊपर उसको measure कर रहे हो, इसलिए it is the function of time. तो now understand the concept uniform velocity. What is uniform velocity? Uniform means same. ठीक है, तो uniform velocity is the special case of constant velocity. अगर मैं constant velocity की बात करता हूँ तो वो उसका एक special case है. In this case, the instantaneous velocity are always same. तो इस केस में uniform velocity के केस में जो मेरे पास इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी है, अब देखो इस ग्राफ में हर एक पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी चेंज हो रही है, बट अगर मैं बात करूं यूनिफॉर्म वेलोसिटी की, तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी के केस में हर एक पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी सेम रहेगी। ठीक है, फॉर एग्जांपल दिस लाइन, दिस ग्राफ शो द वेरिएशन ऑफ पोजीशन विद टाइम। तो ये टाइम एक्सिस है, ये पोजीशन एक्सिस है, क्लियर।
विद पासेस ऑफ टाइम लेट अस सपोज मैं दो पॉइंट कंसिडर कर रहा हूँ, दिस इज फाइनल पॉइंट एक्स एफ, दिस इज इनिशियल पॉइंट एक्स आई। तो इस पोर्शन में ये जो लाइन है बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है। स्ट्रेट लाइन मीन जो इसका मोशन है, मोशन इज यूनिफॉर्म एट दैट। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी इस पॉइंट पे किसी भी एक पॉइंट पे टेंजेंट, तो इस लाइन सेगमेंट पे जो टेंजेंट है उसकी जो वैल्यू है वो सेम ही रहेगी। ड्यू टू दिस रीजन वी कैन से दैट इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी आर ऑलवेज सेम इन यूनिफॉर्म वेलोसिटी। तो उसको हम मेजर कैसे करेंगे? एवरेज वेलोसिटी इज डिफाइन एज एक्स एफ माइनस एक्स आई ओवर डेल्टा टी। अगर मेरे पास ये दोनों पॉइंट्स हों, एक्स एफ एक्स आई, एक्स आई एफ एफ के कॉरस्पॉन्ड टाइम हो एंड एक्स आई के कॉरस्पॉन्ड टाइम हो, तो इन दोनों टाइम्स की जो सब्ट्रैक्शन है वो मुझे पता दे देगी डेल्टा एक्स सॉरी डेल्टा टी। और एक्स एफ माइनस एक्स आई ये मेरे पास होगा डेल्टा एक्स, ठीक है। तो डेल्टा एक्स अपॉन डेल्टा टी इज इक्वल टू पी ऑफ एक्स, दैट इज एवरेज, क्लियर। तो नेक्स्ट इज एवरेज एक्सेलेरेशन। तो पहले मैं थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ व्हाट इज एक्सेलेरेशन, ठीक है। तो उसके लिए पहले ये एग्जांपल समझो थोड़ी सी। एट टी इज इक्वल टू जीरो, टी इज इक्वल टू वन, t is equal to 2, t is equal to 3. Let us suppose initially कोई भी body rest पे थी, उसकी जो velocity थी 0 थी, 1 पे 1 meter per second, 2 पे 4 meter per second and 3 पे 8 meter per second. Clear? अब मैंने अभी बताया what is acceleration? एक्सेलेशन इज टाइम रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी। वेलोसिटी में टाइम के साथ कितना चेंज हो रहा है दैट इज नोन एज एक्सेलेशन, ठीक है। तो एक्सेलेशन को मैं डिफाइन कर रहा हूँ, एक्सेलेशन इज इक्वल टू डी बी अपॉन डी टी, टाइम रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, ठीक है। तो इन दिस सेगमेंट टी इज इक्वल टू जीरो एंड टी इज इक्वल टू वन, velocity changes is 1. तो मेरा आंसर कितना आ गया, फाइनल velocity या आप acceleration को ऐसे भी represent कर सकते हो, v minus u upon t. What is b? v is final velocity. What is u? u is initial velocity. And what is t? t is the time interval. कौन सा time interval? ठीक है? तो in this segment, final velocity is 1. Initial velocity is 0 and time is 1 minus 0, that is 1. तो आपके पास जो acceleration आई वो कितनी आई, 1 meter per second square. अगर मैं इस दूसरे segment की बात करूं, t is equal to 1 to t is equal to 2, तो इस केस में acceleration कितनी आई, final velocity 4, initial velocity 1, time 2 minus 1, the acceleration is 3 meter per second square. अब देखो बेटे, उसकी जो initial velocity थी, अगर मैं उसको just velocity graph बनाऊं, तो ये जो है v 0 था, वैसे तो ये u है क्योंकि ये initial velocity है, but मैं b के साथ ही represent कर रहा हूँ कि आपको कंफ्यूजन ना हो। v मेरी लेट अस सपोज 0 थी, यहाँ पे वेलोसिटी 0 थी और मेरा जो टाइम इंटरवल था वो 0 था। अब 0 और 1 इंटरवल में मुझे एक्सेलेरेशन मिला 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, मीन 0 पे तो उसकी वेलोसिटी 0 थी लेकिन वो 1 सेकंड पे जो अपनी वेलोसिटी अटेन कर गया वो कितनी कर गया, 1 मीटर पर सेकंड। तो 1 मीटर पर सेकंड उसने अटेन कैसे किया, उसने ये जो वेलोसिटी है वो अचीव कैसे की, वो ये जो वेलोसिटी है अचीव उसने इस एक्सेलेरेशन के बेस पे की, बिकॉज द एक्सेलेरेशन एक्सेलेरेट या आप ऐसे बोल सकते हो
ये कार थी, कार की जो इनिशियल वेलोसिटी थी वो जीरो थी और टाइम भी जीरो था। मैंने क्या किया, इस साइड से फोर्स अप्लाई करना स्टार्ट किया। ठीक है, तो फोर्स अप्लाई करने से क्या होगा, इस कार में मोशन आएगा, इस कार की वेलोसिटी बूस्ट अप होगी। बूस्ट अप क्यों हो रही है, क्योंकि मैं फोर्स अप्लाई कर रहा हूं। तो फोर्स अप्लाई करने से लेट अस सपोज द कार अटेन वेलोसिटी 1 मीटर पर सेकंड। तो उसने ये वेलोसिटी अटेन क्यों की, बिकॉज वी अप्लाइड ए फोर्स। तो उस फोर्स से इस कार में एक्सेलेशन प्रोड्यूस होगी एंड वो एक्सेलेशन क्या करेगी, उसकी वेलोसिटी को बूस्ट अप करेगी। तो एट टी इज इक्वल टू 1 दे अचीव 1 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी। सो वी कैन से दैट एक्सेलेशन इज 1 मीटर पर सेकंड। सिमिलरली अब देखो यहाँ पे 1 है, 1 के बाद उसने और जंप किया 1 मीटर पर सेकंड के बाद, दे जंप टू 4 मीटर पर सेकंड। तो नेक्स्ट इंटरवल में उसने 3 मीटर पर सेकंड को अपने वेलोसिटी में ऐड अप किया। ठीक है, एंड दे अटेन 4 मीटर पर सेकंड। तो कोई भी अगर मैं बोलूं कि व्हाट इज एक्सेलेशन, एक्सेलेशन इज द टाइम रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी। वेलोसिटी टाइम के साथ अपने आप को कितना चेंज कर रही है, दैट इज नोन एज एक्सेलेशन। अगर बेटे वेलोसिटी काफी चेंज हो रही है विद टाइम, तो वी कैन से दैट द एक्सेलेशन इन द मोशन इज लार्ज। तो अगर मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिकली एग्जांपल दूं कि मैं यहाँ पे एक पॉइंट पे हूँ, मेरे पास एक कार है, कार की जो यू है वो जीरो है। व्हाट इज यू, यू इज इनिशियल वेलोसिटी एंड टाइम इज आल्सो जीरो। क्लियर, तो मैंने कार को स्टार्ट किया, क्लियर, थोड़ा सा उसको मूव करवाया टी इज इक्वल टू 1 पे, जो मेरी वेलोसिटी है वो 10 km/h हो गया, किलोमीटर पर आवर। तो मीन टी इज इक्वल टू 0 और टी इज इक्वल टू 1 में मैंने 10 किलोमीटर पर आवर की वेलोसिटी को अचीव कर दिया। इफ वी अप्लाई फोर्स ऑन एक्सेलेटर, कार में एक्सेलेटर होता है, अगर मैं उसके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर अप्लाई करूं या उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करूं, तो मेरी जो कार है, कार की वेलोसिटी काफी बढ़ जाएगी। लेट अस सपोज जो नेक्स्ट इंटरवल है उसकी, उसमें उसने जो वेलोसिटी है वो अचीव कर ली किलोमीटर पर आवर। तो देखो इस केस में किलोमीटर पर आवर मेरी फाइनल वेलोसिटी है, 10 किलोमीटर पर आवर मेरी इनिशियल वेलोसिटी है, तो इन दोनों वेलोसिटीज में डिफरेंस कितना है, 30 किलोमीटर पर आवर का, सॉरी 70। तो ये 70 किलोमीटर पर आवर कैसे बूस्ट अप हुई, बिकॉज जो मेरी कार का एक्सेलेटर था, एक्सेलेटर उस कार को एक्सेलेट कर रहा है, उस एक्सेलेशन की वजह से वेलोसिटी में वेरिएशन आई। फाइनल वेलोसिटी 80 है, इनिशियल वेलोसिटी 10 है, तो उन दोनों की जो वेरिएशन है दैट इज 70 किलोमीटर पर आवर इज नोन एज एक्सेलेशन, एंड द नेगेटिव एक्सेलेशन इज नोन एज रिटार्डेशन। नेगेटिव एक्सेलेशन भी होती है क्योंकि एक्सेलेशन इज अ वेक्टर क्वांटिटी एंड इट इज लिंक टू वेलोसिटी। वी नो दैट वेलोसिटी इज आल्सो वेक्टर क्वांटिटी। अगर वेलोसिटी भी वेक्टर है तो एक्सेलेशन भी वेक्टर है, अगर वेलोसिटी नेगेटिव होगी तो एक्सेलेशन भी नेगेटिव हो जाएगी। तो उसकी भी बड़ी एक सिंपल सी एग्जांपल है कि लेट अस सपोज वी इज इक्वल टू 0 एट टी इज इक्वल टू 0, टी इज इक्वल टू 1, वी इज इक्वल टू 1। तो टी इज इक्वल टू 2 पे वो लेट अस सपोज आ गया 4 पे, ठीक है, एंड टी इज इक्वल टू 3 पे वो आ गया, यहाँ पे मैं लिख दूं 3, उसने वेलोसिटी डिक्रीज होगी। डिक्रीज क्यों हुई, मे बी दे अप्लाई सम ब्रेक, या कोई किसी भी पर्सन ने ब्रेक अप्लाई कर दी। ब्रेक अप्लाई करने से क्या होगा, उसकी वेलोसिटी डिक्रीज होगी, पहले तो बढ़ रही थी 0 to 1, 1 to 4, बट ब्रेक अप्लाई कर दिए फिर 3 होगी। तो अब वी कितनी है, बी बेटे है 3 एंड यू कितना है, यू है 4। अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन ऑफ एक्सेलेशन वी माइनस यू, वी इज 3, यू इज 4 एंड टाइम इज 1। तो आंसर आ गया
माइनस वन, तो ये माइनस वन जो है एक्सेलेशन, इसको मैं क्या बोलता हूँ, डी एक्सेलेशन, और इसको मैं रिटार्डेशन भी बोल सकता हूँ। तो आपने माइंड में याद रखना है, नेगेटिव एक्सेलेशन इज नोन एज रिटार्डेशन, ठीक है। तो अब जो एवरेज एक्सेलेशन है, तो एवरेज एक्सेलेशन को मैं डिफाइन करता हूँ वी एफ माइनस वी आई डी एफ माइनस डी आई, दैट इज द चेंज इन वेलोसिटी विद टाइम। तो चेंजिंग वेलोसिटी मीन एन एक्सेलेशन इज प्रेजेंट। अगर कोई भी मोशन में वेलोसिटी चेंजेस ही नहीं है, वेलोसिटी सेम है, तो उस केस में जो मेरे पास एक्सेलेशन होगी वो क्या होगी, जीरो होगी, ठीक है। सो एक्सेलेशन इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी। व्हाट इज एक्सेलेशन, एक्सेलेशन क्या है, रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी, एंड इट इज ए वेक्टर क्वांटिटी, इट हैज बोथ मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, एंड यूनिट इज लेंथ पर टाइम स्केयर, दैट इज मीटर पर सेकंड स्केयर। एंड मैथमेटिकली हम उसको मेजर कैसे करते हैं, एक तो ये मेथड है वी एफ माइनस वी आई टी एफ माइनस टी आई, सेकंड वन इफ यू वांट टू कैलकुलेट इंस्टेंटेनियस एक्सेलेशन देन यूज द रिलेशन, इंस्टेंटेनियस एक्सेलेशन इज लिमिट डेल्टा टी अप्रोच टू जीरो डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी, ठीक है। तो ये डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी कितना हो गया, डी वी अपॉन डी टी, तो डी वी अपॉन डी टी को मैं पोजिशन फॉर्म में क्या लिख दिया, डी बाई डी टी मैंने अलग कर दिया, यहाँ पे लिख दिया, और b को मैंने लिख दिया डी एक्स अपॉन डी टी, ठीक है। तो ये क्या बन गया, सेकंड टाइम डिफरेंशिएशन ऑफ डी एक्स, यहाँ पे x आएगा, सेकंड टाइम डिफरेंशिएशन ऑफ x। अगर मैं, मेरे पास x है, x इज द पोजिशन, इसका मैं डिफरेंशिएशन कर दूँ डी एक्स अपॉन डी टी, वो मेरे पास क्या आ गया बेटे, वो मेरे पास आ गया वेलोसिटी। अगर मैं उसका डबल टाइम डिफरेंशिएशन कर दूँ, दैट इज डी एक्स स्क्वायर डी टी स्क्वायर, वो क्या आ जाएगा मेरे पास, एक्सेलेरेशन, ठीक है। मैं यहाँ पे एक और एग्जांपल दे रहा हूँ आपको एक्सेलेरेशन का, दैट इज यूनिफॉर्म एक्सेलेरेशन। तो बेटे आपने नाइन्थ में ये पढ़ा है जी इज इक्वल टू 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, कोई बताएगा व्हाट इज दिस, दिस इज द एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अब थोड़ा सा हम इसको मैथमेटिकली समझते हैं, इसका रोल क्या है। तो लेट अस सपोज एक पर्सन हाइट पे खड़ा है, तो ये हाइट जो है फ्रॉम ग्राउंड एच एच है, लेट अस सपोज ये मेरी ग्राउंड है, ठीक है। तो ग्राउंड से ये जो बिल्डिंग है इसकी हाइट एच है, तो इस पर्सन के पास एक स्टोन है, तो ये स्टोन जो है उसकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है, क्योंकि वो रेस्ट पे है, वो उस पर्सन के हैंड में है, तो उसके पास कोई भी वेलोसिटी नहीं है। लेट कि उस पर्सन ने उस स्टोन को ड्रॉप कर दिया, छोड़ दिया, ठीक है। तो ये जो स्टोन है दे मूव अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ग्रेविटी, तो वो जो स्टोन है वो ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में वो ग्राउंड के टुवर्ड मूव करना स्टार्ट कर देगा। क्यों, क्योंकि जो ग्राउंड है या अर्थ है, अर्थ उस स्टोन के ऊपर एक फोर्स लगा रही है, दैट इज ग्रेविटेशन फोर्स। अब हम समझते हैं व्हाट इज जी, जी इज एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, है ना। अब देखो यू इज इक्वल टू जीरो, मैं टाइम भी जीरो कंसिडर कर लेता हूँ, टाइम भी जीरो है। विद द पैसेज ऑफ टाइम, अगर मैंने यहाँ पे एक एक टाइम इंटरवल की बात करूं, t इज इक्वल टू वन सेकेंड, t इज इक्वल टू टू सेकेंड, तो इन टाइम्स पे क्या होगा, तो इनिशियली उस ऑब्जेक्ट की जो वेलोसिटी थी वो जीरो थी, क्यों, क्योंकि वो उसके हैंड में था और टाइम भी जीरो था, बट उसने क्या किया, टाइम जीरो पे ही उस बॉडी को ड्रॉप कर दिया,
तो ड्रॉप करने से क्या होगा, एट टी इज इक्वल टू वन उसकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, क्यों, क्योंकि उसको अर्थ अपने टुवर्ड अट्रैक्ट कर रही है। अब क्वेश्चन है कि उसकी वेलोसिटी कितनी बढ़ेगी, उसकी वेलोसिटी बटे जो वी है वो कितनी हो जाएगी, जीरो में 9 + 9.8 ऐड हो जाएगी, क्यों, क्योंकि दिस इज दी एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। एक सेकंड में कोई भी बॉडी अगर मैं फ्रीली फॉल करता हूं, एक वन सेकंड में उसकी वेलोसिटी में 9.8 ऐड हो जाते हैं। ड्यू टू दिस रीजन दिस इज नोन एज एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। कोई भी बॉडी अगर मैं फ्री फॉल करता हूँ तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती रहती है विद द इंक्रीमेंट ऑफ 9.8। तो एट टी इज इक्वल टू 2 सेकंड पे क्या हो जाएगा बेटे, 9.8 + 9.8, टी इज इक्वल टू 3 पे 3 × 9.8, टी इज इक्वल टू 4 पे 4 × 9.8। तो ऐसे उस बॉडी की, उस स्टोन की जो वेलोसिटी है वो बढ़ती रहेगी जब तक वो इस ग्राउंड के साथ कोलाइड नहीं करता। व्हेन दे कोलाइड विद द ग्राउंड तो उसकी जो वेलोसिटी है वो फिर खत्म हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि कोलिजन हो जाती है। अब क्वेश्चन है कि अब हम देखते हैं कि एक्सेलेरेशन 9.8 ही आ रही है, तो देखो यहाँ पे u जीरो है, और b कितना आ गया, v आ गया बटे 9.8। टाइम कितना है, u पे मैंने टाइम जीरो कंसिडर किया था, v पे मैंने टाइम कितना लिया था, वन। तो मेरे पास एक्सेलेरेशन कितना आया, v, v कितना है 9.8 माइनस जीरो, वन माइनस जीरो, तो एक्सेलेरेशन इज 9.8। सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हो एट टी इज इक्वल टू 2 वेलोसिटी इज 9.8 + 9.8, एट टी इज इक्वल टू 1 वेलोसिटी इज 9.8, ठीक है। तो फाइनल वेलोसिटी में जब इनिशियल वेलोसिटी माइनस होगी तो 1 9.8 कैंसिल हो जाएगा, एक बच जाएगा 9.8, एंड टाइम इज 2 - 1 1, तो आंसर इज 9.8, ठीक है। तो 9.8 एक्सेलेरेशन का मतलब है कि एक 1 1 सेकंड में जो वेलोसिटी है उसकी बॉडी की वो 9.8 मीटर पर सेकंड ऐड हो रही है, दिस इज नोन एज एक्सेलेरेशन, क्लियर। सो एवरेज एक्सेलेरेशन हो गया, एंड आपने ये भी पढ़ा है वी फाइनल टाइम एट एनी टाइम इज इक्वल टू वी इनिशियल प्लस एवरेज एक्सेलेरेशन इनटू डेल्टा टी, पढ़ा है ना आपने, वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, दैट इज इक्वेशन ऑफ मोशन। इनके ऊपर मैं बाद में आता हूँ, इनका जो प्रूफ है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में इनको ड्राइव करेंगे विद द हेल्प ऑफ कैलकुलस मेथड, वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, ठीक है। तो कोई भी बॉडी है उसमें उसका जो यू है इनिशियल वेलोसिटी उसमें ए इंटू टी ऐड होता रहता है विद द पैसेज ऑफ टाइम, एंड दे अचीव ए वेलोसिटी, न्यू वेलोसिटी, दैट इज वी। इट इज टेम्पटिंग टू कॉल ए नेगेटिव एक्सेलेरेशन, नेगेटिव एक्सेलेरेशन को हम जो साइंटिफिकली बोलते हैं दैट इज नोन एज डी एक्सेलेरेशन, ठीक है। तो इनके दोनों साइन हो सकते हैं, पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। पॉजिटिव एक्सेलेरेशन है तो वेलोसिटी उसकी एड अप होगी, अगर नेगेटिव एक्सेलेरेशन है तो वेलोसिटी में सब्ट्रैक्शन होगी, वेलोसिटी डिक्रीज होगी, ठीक है। तो सेम इंस्टेंटेनियस एक्सेलेरेशन, कोई भी मोमेंट पे या कोई भी टाइम इंटरवल पे आपके पास जो एक्सेलेरेशन है बॉडी की वो कितनी आ रही है, आप उसको कितना मेजर कर रहे हो, दैट इज नोन एज इंस्टेंटेनियस एक्सेलेरेशन, एंड इट इज इक्वल टू लिमिट डेल्टा टी अप्रोच टू जीरो डेल्टा वी अपॉन डेल्टा टी। मैं ऑलरेडी आपका वो जो है लिख चुका हूँ, यहाँ पे डी एक्स है, बाई मिस्टेक यहाँ पे डी वी है, ठीक है। सो व्हेन द इंस्टेंटेनियस एक्सेलेरेशन आर ऑलवेज सेम, एक्सेलेरेशन विल बी यूनिफॉर्म, ठीक है। तो ये भी मैंने आपको पहले ही बताया कि इंस्टेंटेनियस एक्सेलेरेशन अगर सेम है तो एक्सेलेरेशन यूनिफॉर्म होगी, एंड द इंस्टेंटेनियस एक्सेलेरेशन इज द स्लोप ऑफ टेंजेंट ऑफ कर्व। तो अगर कोई कर्व है उसके टेंजेंट की जो स्लोप है दे प्रोवाइड दी v
वैल्यू ऑफ इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन। अगर वो लाइन ही स्लोप लाइन ही स्ट्रेट लाइन है तो स्ट्रेट लाइन में जो टेंजेंट की स्लोप है वो भी फिक्स होगी, इसलिए जो इंस्टेंटेनियस एक्सेलरेशन है वो यूनिफॉर्म। क्लियर? दिस इज ऑल अबाउट एक्सेलरेशन। सो देयर आर सम रिलेशनशिप। अब हमने बेटे ये जो सारी फिजिकल क्वांटिटी हमने स्टडी कर ली, ठीक है, तो मैंने आपको ऑलरेडी पहले बताया था दीज फोर क्वांटिटीज आर बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटी इन काइनेमैटिक्स, दैट इज डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, टाइम एंड एक्सेलरेशन। अब आपको पता चल गया डिस्टेंस क्या होता है, वेलोसिटी क्या होता है, टाइम क्या है एंड एक्सेलरेशन क्या है। अब हमने इन फोर फंडामेंटल क्वांटिटीज को, बेसिक फंडामेंटल क्वांटिटी इन काइनेमैटिक्स, ये जो काइनेमैटिक्स की क्वांटिटी है बेसिक क्वांटिटी, इनमें मैंने एक रिलेशन ड्राइव करना है, दैट रिलेशन इज नोन एज इक्वेशन ऑफ मोशंस। तो विद द हेल्प ऑफ इक्वेशन ऑफ मोशन वी सॉल्व द वेरियस प्रॉब्लम रिलेटेड टू दीज क्वांटिटीज। अगर आपके पास टाइम है और वेलोसिटी कैलकुलेट कर सकते हो, अगर वेलोसिटी है आप एक्सेलरेशन फाइंड कर सकते हो, सिमिलरली आप डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट फाइंड कर सकते हो विद द हेल्प ऑफ दीज रिलेशन। तो वो रिलेशन जो है वो आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, क्लियर, आपने उनका जो प्रूफ है वो भी किया हुआ है विद द हेल्प ऑफ ग्राफिकल मेथड। बट जो यहाँ पे हम मेथड यूज करेंगे वो हम यूज करेंगे कैलकुलस मेथड। विद द हेल्प ऑफ कैलकुलस मेथड वी ड्राइव दीज फोर इक्वेशन, दैट इज द इक्वेशन ऑफ मोशन। ठीक है, तो फर्स्ट वन इज बी इज इक्वल टू वी नॉट प्लस एटी, इसको मैं लिख सकता हूँ वी इज इक्वल टू यू प्लस एटी। वट इज यू? यू इज इनिशियल वेलोसिटी। वट इज बी? वी फाइनल। वट इज ए? ए इज एक्सेलरेशन एंड टी इज टाइम। सेकेंड वन इज एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। ठीक है, ये वन इट इज एस, एस इज डिस्प्लेसमेंट, यू इनिशियल वेलोसिटी, ए इज एक्सेलरेशन एंड थर्ड वन इज बी स्क्वायर u स्क्वायर इज इक्वल टू टू ए एस। ठीक है, ये जो थ्री फंडामेंटल या बेसिक इक्वेशंस हैं काइनेमैटिक्स की, उनका जो प्रूफ है वो हम नेक्स्ट लेक्चर में इनको ड्राइव करेंगे विद द हेल्प ऑफ कैलकुलस मेथड। ठीक है, तो दिस इज ऑल अबाउट फंडामेंटल बेसिक क्वांटिटी इन काइनेमैटिक्स।